क्या फील होता है बाइक चलाकर? जब भी मैं गुस्सा होता हूँ, जब भी मैं सैड होता हूँ, जब भी मैं खुश होता हूँ, द ओनली रिलीफ फॉर मी, एक ही रिलीफ है मेरा, बाइक चलाओ। तो मेरा जो भी है अंदर इमोशंस में बाइक चलाते हुए सब निकल जाता है। एंड आई वाज एंजॉयिंग, इट्स रोमांस फॉर मी। आई लव मोटरसाइकिलिंग। कभी रोए हो बाइक पर? ज्यादातर मैं बाइक पे ही रोया हूँ, क्योंकि उस टाइम पे हेलमेट में मुझे कोई नहीं देख सकता है। एंड आई लव राइडिंग माई बाइक एंड आई ब्रेक डाउन माई ऑल माई इमोशंस। जितने सारे इमोशंस हैं वो मेरे बाइक पे ही होता है।